मैंने अभी ये बाइक रोका है और इसमें से आवाज़ें सुनो, देखो कैसी आ रही हैं। तो ये आ कहाँ से रही है ये टिक टिक की आवाज़ें? चलो आज इस मिस्ट्री को सॉल्व करके रहेंगे। लेट्स डू इट। बट वेट, उससे पहले तुम्हें एक फिजिक्स का सिंपल फंडा समझना पड़ेगा। मेटल्स एक स्पेशल प्रॉपर्टी के साथ आते हैं। जब भी उन्हें हीट मिलती है वो एक्सपैंड करते हैं, मींस फैलते हैं। एंड जब वो ठंडे होते हैं दे कंट्रैक्ट, मींस वो अपनी पुरानी शेप में वापस आने की ट्राई करते हैं। अब बस इस चीज को अपने जहन में संभाल के रखो और थोड़ी देर के लिए साइड में रखो। एंड अब समझते हैं एग्जॉस्ट क्या होता है एंड हाउ दिस वर्क्स। एग्जॉस्ट एक पूरा का पूरा सिस्टम है। इट्स नॉट जस्ट अ सिंपल पाइप। इंजन के अंदर काफी सारी अनबर्न टॉक्सिक गैसेस भी हो सकती है, वो सारी की सारी एग्जॉस्ट के थ्रू ही बाहर आती है। एंड ऑब्वियसली इसका टेम्परेचर काफी ज्यादा होता है। देखो एग्जॉस्ट के मेन 3 कंपोनेंट्स हैं। फर्स्ट इज हेड या मैनिफोल्ड। ये इंजन से डायरेक्टली कनेक्ट होता है एंड हॉट गैसेस को कलेक्ट करके आगे ट्रांसफर कर देता है। नेक्स्ट इज कैटकैन या कैटालिटिक कन्वर्टर। ये एक फिल्टर की तरह होता है जो हार्मफुल गैसेस को थोड़ा क्लीन करके थोड़ा कम पॉइजनस बना देता है। मींस हार्मफुल अभी भी रहेंगी, बस थोड़ा कम रहेंगे। इसके अंदर प्लेटिनम, पैलेडियम जैसे काफी सारे मेटल्स होते हैं जो केमिकल रिएक्शंस करते हैं। और ये रिएक्शंस इतने ज्यादा हाई टेम्परेचर पर होते हैं कैटकैन लिटरली भुन जाता है। मींस इतना ज्यादा हीट हो जाता है, मैं बता नहीं सकता, आप टच करके देख लेना। एंड लास्ट आता है हमारा एंड कैन या मफलर, और ये गैसेस को फाइनली बाहर निकाल देता है। एंड काफी सारे लोग इसको चेंज कर लेते हैं ताकि साउंड अच्छी आए। अब जब तुम अपनी बाइक को आराम से राइड करते हो एग्जॉस्ट सिस्टम लिटरली फायर बन जाता है। अब देखो जैसे मैंने पहले बताया कि मेटल हीट होने के ऊपर एक्सपैंड करता है। सो इतनी ज्यादा टेम्परेचर के ऊपर जितने भी एग्जॉस्ट के पार्ट्स मैंने बताए हैं ये सभी एक्सपैंड होना स्टार्ट कर देते हैं। एक्सपैंड हर एक पार्ट करता है बट इतना माइन्यूट करता है कि दैट इज नॉट नोटिसेबल विद योर बेयर आईज। बिल्कुल थोड़ी थोड़ी मात्रा में एक्सपैंड होना स्टार्ट कर देता है। एंड जैसे तुमने अपनी बाइक बंद करी कूलिंग प्रोसेस हो गया स्टार्ट। जो हमने प्रॉपर्टी समझी एक्सपेंशन के ऊपर वही सेम चीज रिवर्स हो जाती है एंड बन जाता है कंट्रैक्शन। मींस जो मेटल एक्सपैंड हुआ है वही मेटल अपनी सेम पुरानी वाली पोजीशन में आने के लिए कंट्रैक्ट होता है एंड उनका स्ट्रक्चर वापस से एडजस्ट होता है। और ये छोटी छोटी शिफ्ट्स, आई नो इट इज नॉट नोटिसेबल बट ये इतनी ज्यादा मात्रा में होती है कि छोटी छोटी शिफ्ट्स ही टिक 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 की साउंड प्रोड्यूस करती है। तो अगली बार अगर तुम्हें कभी भी ये टिक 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 की आवाज सुनाई दे सो डोंट वरी, इट्स जस्ट नॉर्मल। फिजिक्स इज जस्ट वर्किंग एज इट्स प्रिंसिपल। सो द मिस्ट्री हैज बीन सॉल्व्ड। अगर ये वीडियो इंफॉर्मेटिव लगा हो तो लाइक, फॉलो, शेयर जरूर करके जाना।